الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار صدق الله مولانا العظيم بزرگان محترم جس اللہ پر ہم ایمان لے آئے ہیں وہ اللہ مالک الملک ہے وہ اللہ ذو الجلال والاکرام ہے وہ اللہ بڑی طاقت رکھنے والا ہے ہم انسانوں کا خالق بھی اللہ ہی ہے اور ہمارا مالک بھی اللہ ہی ہے۔ اللہ رب ذوالجلال اتنی زبردست طاقت رکھنے والے ہیں کہ اس کے سامنے کسی کی چلتی نہیں۔ انسانوں کو اللہ مہلت دیتے ہیں، اگر تم نیک بن کر رہو گے تو تمہارے لیے اللہ رب ذوالجلال سارے راستے آسان فرمائیں گے، اور اگر تم نے غلط کام کیا، ظلم ڈھایا، نافرمانی کی، اللہ رب ذوالجلال ایسے لوگوں کو تم پر مسلط کر دیں گے کہ دیکھنے والے دیکھتے رہ جائیں گے کہ اللہ رب ذوالجلال کی پکڑ کیسی ہے اور اللہ رب ذوالجلال کیسے ان کا مؤاخذہ کرتے ہیں۔ اسی لیے میرے رب نے فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، جو ظلم ڈھاتے ہیں وہ اپنی طاقت کے بل بوتے یہ نہ سمجھ بیٹھیں کہ تم پر کوئی نہیں ہے اور تمہیں کوئی نہیں دیکھ رہا ہے اور نہ تمہارا کوئی مد مقابل ہے، یہ ہرگز ہرگز گمان کر نہ کر بیٹھنا۔ ولا تحسبن اللہ، آپ یہ گمان نہ کریں غافلاً، اللہ غافل ہو گیا، اللہ اب متوجہ نہیں ہے۔ اما یعمل الظالمون، جو ظالم ظلم ڈھا رہے ہیں اپنے ان اعمال کی طرف اللہ کی کوئی نظر نہیں ہے، یہ خیال نہ کریں۔ انما یؤخرہم، اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمہیں مہلت دی ہے لیوم، اس دن تک، تشخص فیہ الابصار، کہ انسان کی آنکھ کھلی کی کھلی رہ جائے گی، دیکھتی رہ جائے گی، ارے میں کہاں آ گیا ہوں، میرا حال کیا ہو گیا ہے، یہاں ظلم ڈھاکے یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ ہم بہت بڑے ہو گئے، ہماری طاقت بڑی ہے، ہم بہت پاورفل ہیں، ہم جسے چاہتے ہیں زیر کر دیتے ہیں، نیست و نابود کر دیتے ہیں، یہ ہرگز مت سمجھیں۔ اس لیے کہ اللہ رب ذوالجلال جب پکڑنے پہ آئیں اتنا سخت پکڑیں گے کہ دیکھنے والے دیکھتے رہ جائیں گے۔ وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ، اسی طرح أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ، جب کوئی شہر والے، کسی بستی والے ظالم ہو جائیں، وہی ظالمہ ظالم ہو جائیں، تو تمہارا رب ایسی پکڑ پکڑے گا۔ وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ، یقیناً اللہ کی پکڑ اتنی دردناک ہوگی، کوئی تصور نہیں کر سکتا کہ اللہ کی پکڑ کتنی سخت پکڑ ہوگی۔ ہاں اگر ہم غلط کام کرتے رہیں، اللہ کو ہم نے بھلا دیا، اللہ کی نافرمانی کی،
तो अल्लाह क्या फरमाते हैं कि वो कज़ालिका नुवल्ली बाज़ ज़ालिमीन बाज़म बिमा कानू यक्सिबून, हमारे आमाल की वजह से अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल बाज़ ज़ालिमों को ज़ालिमों पर मुसल्लत कर देते हैं। याद रखें कि अगर हमने अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह के अहकाम को पसे पुश डाल दिया, ना हमारी ज़िंदगी में नमाज है, ना हमारी ज़िंदगी में हलाल व हराम की तमीज़ है, ना हमारी ज़िंदगी में अल्लाह का इस्तेहज़ार है, ना हमारे दिल में अल्लाह को हमने बसाया है, तो अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल को ऐसी कौम की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं कि वह कज़ालिका नुवल्ली बाज़ ज़ालिमीन बाज़म, हम मुसल्लत कर देंगे बाज़ ज़ालिमीन बाज़म बाज़ ज़ालिमों को तुम पर, बिमा कानू यक्सिबून, जो कुछ के तुम गलत अमल किया करते थे उसके इवज़ में। अगर हमारी ज़िंदगी म्यूज़िक में गुज़र रही है, हमारी ज़िंदगी नशे में गुज़र रही है, हमारी ज़िंदगी गलत कारियों में गुज़र रही है, हमारी ज़िंदगी दूसरों के मालों को हड़पने में लगी हुई है, हमारी ज़िंदगी बिजनेस में धोखा देने में लगी हुई है, हमारी ज़िंदगी अहद करके वादा खिलाफ़ी में लगी हुई है, जो शराइत तय किए गए हैं उन शराइत को हम पसे पुश डाल कर हमारी नीयत को बदल लें, अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल फरमाते हैं कि तुम्हारे ऊपर हम ऐसे ज़ालिमों को मुसल्लत कर देंगे, तुम्हारे इन आमाल की वजह से तुम सोच भी नहीं सकोगे। एक तरफ जहां हम इन ज़ालिमों का ज़िक्र करते हैं, दूसरी तरफ वहीं हम अपने आमाल के इस्लाह की फ़िक्र करने की ज़रूरत है, हमारी ज़िंदगियों की तरफ झांकने की ज़रूरत है, ताकि हमसे कोई गलत अमल सरज़द न हो जाए, हम अल्लाह के नाफरमान बंदे न बन जाएं। ज़रा ग़ज़वे उहद में हज़रात सहाबा में ये ख़याल पैदा हो गया कि चलिए आज हम कसरत में हैं, और जब हम किल्लत में थे और हमारा दुश्मन बहुत ज़्यादा था, हमसे कई गुना ज़्यादा ताकतवर था, तो उस वक्त हम फातह बन गए, और आज हम कसरत में हैं और मुकाबले में हमारे दुश्मन के पास उतनी ताकत नहीं है, हम उसे ज़ेर करके रख देंगे। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के हुक्म को ज़रा नज़रअंदाज कर दिया, अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल ने बता दिया कि इतना नज़रअंदाज भी हमारे लिए कबूल नहीं होगा। शायद आपको याद होगा कि उस गज़वे में मेरे नबी के दो दंदान मुबारक शहीद हुए थे, थोड़ी सी क्या भूल हो गई हज़रात सहाबा से, अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल ने अपने नबी के दो दांत शहीद करके बता दिया, टूट गए। तो ये उम्मत के सामने हाल जिक्र करके बताया कि देखो जो नबी का चहीता चचा था, जिसकी मोहब्बत नबी के दिल में बहुत ज़्यादा थी, उस चचा को शहीद करके नबी के सामने बता दिया कि इस तरह की शहादत भी मोमिनों की होगी, ईमान वालों की होगी। नबी रुए ज़मीन पर हैं कि अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल अपने नबी के चाहने वालों की और उनके चचाओं की हिफाजत नहीं कर सकते थे? जी हाँ, कर सकते थे, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं था। लेकिन अल्लाह दुनिया की इस मिसाल को समझाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि देखिए कुर्बानी भी ज़रूरी है। अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल ने नबी की मौजूदगी में उनके चचा की शहादत फरमा कर उम्मत को ये बता दिया कि देखिए ये किस तरह की कुर्बानियाँ हैं। आपने शायद सुना होगा, बारहा सुना होगा कि हज़रत हमज़ा दुश्मनों का खातिमा करके शहादत पाई,
हिंदा भी वाहशी, हिंदा ने वाहशी को जिम्मेदारी दी थी कि इसने हजरत हमजा ने मेरे शौहर का कत्ल किया है, इसलिए इनको मारो तो इतनी रकम और ये सारी चीज़ें। हाँ हाँ, ये सारे आफर किए। हजरत वाहशी अभी इस्लाम कबूल नहीं किया, अभी अल्लाह को माना नहीं, अल्लाह के रसूल को समझा नहीं, हिंदा के इस आफर को कबूल कर लिया। आज के ज़माने में भी मिस्र को बड़ा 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 आफर दिया जा रहा है कि ये सहूलतें तुम्हारे लिए दी जाएंगी, और दूसरे मुल्कों को भी आफर दिया जा रहा है। लेकिन बाज हमारे मुस्लिम मुमालिक उनके आफरों को कबूल करके इस्लाम दुश्मनी का सबूत दे रहे हैं। अल्लाह उनको नेक समझ दे। उस वक्त पर भी हिंदा ने आफर दिया कि ये वाहशी उसकी बातों में आ गए और हजरत हमजा को शहीद कर दिया। उसके बाद हजरत हमजा का मुसला बनाया। मुसला का मतलब ये है कि आपकी नाक भी काटी गई, आपके होंठ भी काटे गए और आपके कान भी काटे गए। उसके बाद हिंदा को सुकून नहीं आया, कहा कि इनकी सर की खोपड़ी निकाल के मुझे दो, मैं इस खोपड़ी में शराब पीना चाहती हूँ और मैं इनकी बेहुरमती करके अपने दिल को सुकून पहुँचाना चाहती हूँ। वाहशी ने यह भी करके दे दिया कि हजरत हमजा की सर की खोपड़ी निकाल के हिंदा को दे दिया, और वो इतनी दरंदगी में पहुंच चुकी थी, वो कुछ समझ नहीं पाई थी। उसके बाद उसने शराब पिया था। ऐसी औरत भी मेरे नबी की बारगाह में आके गुजारिश की थी कि क्या हिंदा का इस्लाम काबिल कबूल होगा। वाहशी ने भी आके गुजारिश की थी कि क्या वाहशी का इस्लाम काबिल कबूल होगा, इसलिए कि प्यारे चचा को इसने शहीद किया था, क्या इसको भी माफ़ी मिलेगी। ये सवाल था। कुर्बान जाइए मेरे नबी पर। मेरे नबी ने फरमाया वाहशी का भी इस्लाम काबिल कबूल होगा, हिंदा का भी इस्लाम काबिल कबूल होगा। हिंदा को भी माफ़ कर दिया, वाहशी को भी माफ़ कर दिया। लेकिन वाहशी से एक गुजारिश कर लिया मेरे नबी ने कि वाहशी मेरे सामने ना आना, इसलिए कि जब तुम सामने आते हो तो मेरे प्यारे चचा का चेहरा मेरे आंखों के सामने आ जाता है। अगर मेरे दिल में तुम्हारे लिए कहीं बुरा ख्याल आ जाए तो तुम्हारी आखिरत बर्बाद ना हो जाए, इसलिए मेरी आंखों के सामने आना। हजरत वाहशी ईमान कबूल करने के बाद, इस्लाम कबूल करने के बाद कभी मेरे नबी के आंखों के सामने ना आते, पीछे पीछे रह जाते, ताकि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की नज़रों से कहीं मैं जल न जाऊं और मेरी आखिरत बर्बाद ना हो जाए। अल्लाह हिदायत देने वाले हैं, इसीलिए हम अल्लाह की बारगाह में यही दुआ करते हैं कि ऐ मेरे रब, ये इस वक्त जो जुल्म हो रहा है सरजमीन मिस्र पर, सरजमीन अर्ज मुकद्दस पर, तो इसे ठिकाने लगा दीजिए, इस जुल्म को रोक दीजिए। जिनको हिदायत आप देना चाहते हैं हिदायत से नवाज दीजिए। पता नहीं कि कब किसको कैसे हिदायत मिलेगी। आपने शायद सुना होगा अक्वामे मुत्तहदा में जब इस सिलसिले में मीटिंग रखी गई, गौर व फिक्र किया गया और सारी चीज़ों को सामने रखा गया कि यहाँ गज़ा में सिविलियंस मारे जा रहे हैं, बच्चे शहीद हो रहे हैं, औरतें अपनी जान से शहादत पा रही हैं और हॉस्पिटलों पे हमला हो रहा है और इसी तरह मरीज बीमार ये परेशान हो रहे हैं और जो ज़ख्मी हैं उनके लिए इलाज व मुआलजे की कोई सूरत नहीं है, ये दर दर भटक रहे हैं अपनी जान की हिफाजत के लिए,
इनको कोई बचाने वाला नहीं है, ऐसे में सीज फायर की सख्त तरीन जरूरत है। ये जो तशद्दुद बरपा हो रहा है ये रुकना चाहिए। बावजूद 120 मुमालिक दस्तखत करने के, इज़राइल ने इन सारे मुमालिक की बातों को नज़रअंदाज कर दिया। अब इससे बढ़कर दहशतगर्द कौन हो सकता है, आप ही ज़रा अंदाज़ा लगाएं। अरे बच्चों को कोई मार सकता है? आज सुबह की जो तादाद बताई गई 12,000 के करीब पहुंच चुकी है। ये 12,000 ऐसे ही समझने के लिए, कितने ऐसे हमारे मुसलमान भाई जो मलबे में दबे हुए हैं। जब हजरत हमजा शहीद हुए, हजरत सहाबा नबी की बारगाह में पहुंचे थे कि या रसूल अल्लाह, हमारे पास कफन देने के लिए कपड़ा नहीं है, जो कपड़ा मयस्सर है वो हजरत हमजा के कफन के लिए दिया जाने की कोशिश की जा रही है। सर छुपाते हैं तो पैर खुल जाते हैं, पैर छुपाते हैं तो सर खुल जाता है। आप ही ज़रा हमें मसला बताइए कि अब हजरत हमजा को कफन दे तो कैसे कफन दे। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, सर को ढांग दिया जाए और पैरों पे पत्ते डाल के छुपा दिया जाए, मेरे चचा का कफन ऐसा होगा। जी हाँ, मेरे नबी के चचा का कफन, हाँ ये नसीब हुआ। लेकिन आज हजारों लोग मलबे में दबे हुए हैं, बच्चे दबे हुए हैं, उनकी कोई गलती नहीं, उनके तरफ से किसी तरह की कोई ज्यादती नहीं। कई हजार बच्चे अभी भी मलबे में दबे हुए हैं, वो जिंदा हैं या मर गए हैं कोई पता नहीं। मेरे नबी के चचा हजरत हमजा के लिए तो इतना तो कफन नसीब हो गया, लेकिन इन मलबों में दबे रहने वाले हमारे मुसलमान भाइयों के लिए कफन भी नसीब नहीं हो रहा। नमाज जनाजा उनके लिए नसीब हो रही है। ये मलबा हटाने के लिए इनके पास कोई चीज नहीं है कि इसे उठा के हमारे इन मरने वाले बच्चों को जनाजे की नमाज पढ़ाएं, इनको नहलाएं, इनको दफनाएं। ये भी वहां इस वक्त नसीब नहीं हो रहा। इससे बढ़कर और दहशतगर्द कौन हो सकता है, जालिम कौन हो सकता है? वहां की आवाम भी इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठा रही है। आलम के मुख्तलिफ ममालिक में इसके खिलाफ आवाज बड़े जोर व शोर के साथ उठाई जा रही है, लेकिन ये जालिम अपने जुल्म से रुकने के लिए तैयार नहीं है। अल्लाह रब्बे जुलजलाल छूट देते हैं, जितना तुम जुल्म ढा सकते हो ढालो। इससे पहले भी बहुत सारे जालिम जुल्म ढाए हैं, अल्लाह रब्बे जुलजलाल ने उनका मुआखजा भी किया है, उनकी पकड़ भी की है। कौम लूत ने भी अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह रब्बे जुलजलाल ने उनको नेस्त तो नाबूद करके दुनिया के सामने मिसाल कायम की है। कौम साले अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी अल्लाह की नाफरमानी की, उन्होंने अल्लाह के हुक्म को तोड़ा, अल्लाह रब्बे जुलजलाल ने उनका हशर इंसानियत के सामने जिक्र फरमा दिया है। ये कुरान हमारे लिए मशअले राह है, ये कुरान हमारे लिए समझने वाली किताब है। अल्लाह रब्बे जुलजलाल ने हमारे लिए
नसीहत के तौर पर ये सारे वाकियात ज़िक्र किए हैं, कौम साले के भी, कौम समूद के भी, कौम लूत के भी, कौम नूह के भी, कि इन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की। ऐसा नहीं है कि इधर नाफरमानी की इधर अल्लाह का अजाब आ गया, इन्होंने अल्लाह के हुक्म की धज्जियाँ उड़ाई इधर अल्लाह की पकड़ आ गई, ऐसा नहीं। कई सौ साल अल्लाह रब्बे जुलजलाल ने इनको छोड़ के रखा, लेकिन जब अल्लाह रब्बे जुलजलाल ने इनकी पकड़ पकड़ी तो दुनिया देखती रह गई कि जो अल्लाह के जालिम हैं, अल्लाह के नाफरमान हैं, अल्लाह रब्बे जुलजलाल ने उनका क्या हशर किया, दुनिया देखती रह गई। कुरान मजीद की मुख्तलिफ आयात में ये तस्किरा हमारे लिए मौजूद है कि आप इसे पढ़ें, इसमें तुम्हारे लिए इबरत है, तुम्हारे लिए नसीहत है। तो एक तरफ हम अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होने की कोशिश करें और अल्लाह की नाफरमानी से हम अपने आप को बचाएं ताकि अल्लाह के गज़ब के मुस्तहिक न हो जाएं। अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल यहाँ कुरान मजीद की इन आयात में ज़िक्र करते हैं, وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ نُجِبْ دَعْوَتَكَ وَنَتَّبِعِ الرُّسُلَ أَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُمْ مِنْ قَبْلُ مَا لَكُمْ مِنْ زَوَالٍ। अल्लाह फरमाते हैं وَأَنذِرِ النَّاسَ, लोगों को डरना चाहिए, يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ, क़ियामत के दिन जो अजाब तुम पर मुसल्लत किया जाएगा उस अजाब से हर एक को डरना है। कोई ये नौजवान नहीं कह सकता कि ये मेरी ज़िंदगी है, मैं जैसे चाहे जीऊँ, जैसे चाहे रहूँ, जैसे चाहे मैं अपनी ज़िंदगी गुजारूँ, किसी को मुझ पर एतराज़ करने का हक़ नहीं है। ये कोई बेटी नहीं कह सकती, ये कोई नौजवान बेटा नहीं कह सकता। आज अगर बाप अपने बेटे को नसीहत करता है या माँ अपनी बेटी को नसीहत करती है तो बेटी ये बहुत आराम के साथ कह जाती है कि मेरी ज़िंदगी है, मेरी ज़िंदगी पर आपको कोई इख्तियार नहीं है, मैं जिसके साथ मिलूं, जिसके साथ रहूं, मैं जो इस्तेमाल करूं, जैसे रहूं, आप मेरे ऊपर किसी तरह की कोई ज़्यादती नहीं कर सकते, ये मेरी ज़िंदगी है, मैं जैसे चाहे जीऊं। इससे पहले भी मैंने ज़िक्र किया है कि जामे मस्जिद ट्रस्ट ने हमारी बच्चियों के लिए इस्लामी माहौल में बच्चियों को पढ़ाने का इंतज़ाम किया है ताकि ये बच्चियां हमारे पास आएं, दीनी माहौल में तरबियत पाएं और यहां पढ़ें, अपने सीने में, अपने दिल में कुरान को बिठाएं। वो माँ अपनी बच्ची को ला के बेबसी में कहती है कि इसका बाप नहीं है, मैं इसकी परवरिश की हूँ, मेरे लाड प्यार की वजह से मेरी बेटी आज मुझ पर चिल्लाती है, मुझ पर चीखती है, मेरी इज्जत नहीं करती और मेरे साथ इतना गलत सलूक करती है कि गालियां देना, मारना और मेरी बेइज्जती करना ये चलता रहता है। आप ये ज़रा बताएं कि मैं अपनी बच्ची को इसलिए कि इसका बाप न होने की वजह से ज़रा ज़्यादा प्यार क्या कर दिया, मेरे प्यार की वजह से मेरी ही दुश्मन बनी बैठी। एक हफ्ता पहले दो नौजवान मेरे पास आए, आकर कहने लगे कि हज़रत एक टैबलेट होती है, उस टैबलेट को ज़रा घुला के सिरंज में लेकर हमारे नौजवान हाथों में इंजेक्शन लेकर इसके ज़रिए से नशा ले रहे हैं। कौन? कलीमा पढ़ने वाला। कौन? मुसलमान। बहुत सारे वो नौजवान जो अपने हाथों को ज़रा फुल स्लीव्स वाले कपड़े पहनते हैं, ज़रा उनके स्लीव्स उठा के हम देख लेते हैं तो हमको ही समझ में आ जाता है कि ये नशा लेने वाला बच्चा है, इसलिए कि इसके पूरे हाथों में इंजेक्शन लेने की वजह से नशानात बन जाते हैं। अब ये मेडिकल स्टोर वाले भी समझते हैं कि ये टैबलेट
किसी और मकसद के लिए, किसी और इलाज के लिए बनाया गया है, तो ये अपने बीमार को ले जा रहे हैं और ये अपने नशा के इस्तेमाल के लिए पानी में घुलाकर, सिरंज में डालकर, इंजेक्शन लेकर अपनी ज़िंदगी बर्बाद करते हैं। अपनी ही ज़िंदगी नहीं, अपनी बाप की भी ज़िंदगी, अपनी माँ की भी, अपनी बहनों की भी, पूरे रिश्तेदारों की ज़िंदगी मिलिया मेट करके बर्बाद करके रख देते हैं। अगर हमारे ये नौजवान अपनी ज़िंदगी समझकर ये बुरी आदतों और बुरी लतों में पड़ जाएं, अल्लाह की पकड़ ना आए तो क्या होगा, अल्लाह का गज़ब ना उतरे तो क्या होगा। हमारी नौजवान बेटियां, बाप ये समझता है कि चलें अपने पैरों पे खड़ा हो जाए, इसलिए कि ये ईमान की बातें नहीं सुनती, अल्लाह की बातें नहीं सुनती, कुरान नहीं समझती। अब ये जॉब के लिए ऑफिसर्स जाते हैं, वहाँ जिनके अंदर ईमान ना हो, जो शिर्क कर बैठते हैं, उनके साथ दिल दे बैठते हैं और अपने ईमान का सौदा कर देती हैं। जब उनसे कहा जाए कि बेटी ईमान से बढ़कर कोई और चीज़ नहीं है, वो बेटी समझने के लिए तैयार नहीं है और वो बाप के ख़िलाफ़ जाकर रजिस्टर मैरिज करके अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर लेती है। मैं यहाँ ये भी आपके सामने बात रख देना चाहता हूँ कि हमारे बाज़ अहबाब जिनके निकाह हुए हैं, वो नौजवान इसलिए के बाहर जाना चाहते हैं, अब यहाँ उनके लिए कोई रजिस्टर गवर्नमेंट के तरफ से मैरिज सर्टिफिकेट चाहिए, तो उसको हासिल करने के लिए रजिस्टर ऑफिस में जाकर यहाँ करने वाले निकाह को वहाँ रजिस्टर करते हैं। हमारे वकला ने हमसे ज़िक्र किया है कि अगर आप रजिस्टर मैरिज में अपने निकाह को रजिस्टर करते हैं तो आप मुस्लिम पर्सन अल्लाह के ला से निकलकर आप हुकूमत का जो मैरिज का ला है उसके दायरे में आ जाएंगे। न तलाक़ आप शरीयत के हिसाब से दे सकते हैं, आपकी मीरास न शरीयत के हिसाब से तकसीम हो सकती है। जो मुल्क का कानून है, मैरिज का एक्ट है, उसके हिसाब से इनकी पूरी ज़िंदगी बन जाएगी। न शरीयत का ला इन पर लागू होगा, न शरीयत के अहकामात इन पर लागू होंगे। इसलिए हमारे वकीलों ने बहुत ही दर्द के साथ ये अपील की है कि हमारे वो अहबाब जो ना समझी में, उनको पता ही नहीं होता, ये समझते हैं कि चलो इससे हमारे लिए आसानी हो जाएगी, हमारे लिए रजिस्टर एक मैरिज सर्टिफिकेट मिल जाएगी, गवर्नमेंट की एक सर्टिफिकेट मिल जाएगी, इस वजह से ये वहाँ जाकर रजिस्टर करके इस मुस्लिम पर्सन अल्लाह के ला से निकलकर वहाँ के यानी मैरिज एक्ट जो इंडिया का है उसके तहत अपनी ज़िंदगी को ला लेते हैं। और जब बाद में चलकर उनको पता चलता है कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है, वहाँ उस गलती का एहसास कर लेने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैं हमारे नौजवान दोस्तों से गुजारिश करना चाहूँगा और रिश्तेदारों से उनके और दोस्त अहबाब से कि ये रजिस्टर मैरिज इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये हमारे इस मुल्क में मुस्लिम पर्सन अल्लाह खुद हमारे आईन ने हमको इजाज़त दी है, इसलिए वहाँ जाकर अपने निकाह को दर्ज करवाने की कतई कोई ज़रूरत नहीं है। ये हमारी बच्चियाँ, इनको पता नहीं है कि ये ईमान की दौलत कितनी बड़ी दौलत है, इस्लाम की दौलत कितनी बड़ी दौलत है। ये ना समझी में, इसलिए कि अक़ल पर पर्दा पड़ जाता है, अब कुछ समझ में नहीं आता, कानों पे पर्दा पड़ जाता है। जैसे मेरे नबी से कुरान सुनता था अबू जहल, ना उसके आँखों को कुछ नज़र आया, ना उसके दिमाग को कुछ समझ आया, ना उसके कानों में कुछ बात पड़ी। अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल का नाफरमान बंदा बनकर दुनिया से चला गया। अगर हमारे ये बच्चियाँ जो मुसलमान बच्चियाँ हैं और हमारे ये नौजवान जो मुसलमान बच्चे हैं, चूँकि इस वक्त मुख्तलिफ़ फितने गर्दिश कर रहे हैं,
हमारे ईमान का सौदा करने के लिए, हमारे ईमान को ख़रीदने के लिए मुख्तलिफ साजिशें रची जा रही हैं। हर नौजवान की जिम्मेदारी है कि इससे बाआवर हो जाए और एक एक नौजवान बच्ची की, एक एक नौजवान बच्चे के ईमान की हिफाजत की फिक्र करें, ताकि हमारा कोई नौजवान, कोई बच्ची जहन्नम की मुस्तहक न बन जाए, जन्नत में जाने वाले हम बन जाएं, इसकी फिक्र हम में से हर एक को करना चाहिए। इस वक्त जो गज़ा में हो रहा है, हम तमाम हिंदुस्तानी मुसलमानियों की तरफ से शदीद अल्फाज में मजम्मत बयान करते हैं। ये इसराइल की इस बिल्कुल सरासत दहशतगर्दी है, साफ अल्फाज में हम इसे वाज़ह कर देते हैं कि ये इसराइल की सरासर दहशतगर्दी है, ये जुल्म है, ये उद्वान है। बच्चों पे जुल्म ढाना, बच्चों की जान लेना, औरतों पे जुल्म ढाना, बीमारों पे बम गिराना, ये इंसानियत की हिफाजत करने के मुतरादिफ अमल नहीं है, ये इंसानियत को बर्बाद करने वाला अमल है। हम तमाम हिंदुस्तानी मुसलमानों की तरफ से सख्तरीन अल्फाज में इसराइल से ये कहना चाहेंगे, ये जुल्म से रुक जा, ये जुल्म से रुक जा, ये जुल्म से रुक जा, वरना अल्लाह की पकड़ ऐसी आ जाएगी। देखने वालों ने देखा कि जब मजलूमों ने अपने हाथों को उठा के दुआ किया है, शायद आपने वो सुना होगा कि एक बच्चा जो हाफिज कुरान है वो भी जख्मी हो गया। ऑपरेशन करने के लिए वहाँ बेहोशी का इंजेक्शन नहीं था। आपने शायद सुना होगा कि एक गजवे में हजरत अली भी तशरीफ ले गए थे, उनका जिस्म भी लहूलहान जख्मी हो चुका था, तीर लगा हुआ था। हजरत अली से कहा गया कि तीर लगा हुआ है, क्या करें? हजरत अली ने फरमाया, मैं नमाज में खड़ा हो जाऊंगा, मेरे इस तीर को निकाल देना। नमाज में इतना मुतवज्जे हैं कि क्या हो रहा है इनको पता ही नहीं। उस गज़ा के बच्चे ने, हाफिज़े कुरान ने बता दिया कि मैं अल्लाह के कुरान की तिलावत करता रहूँगा, जो कुछ आप करना है बग़ैर बेहोशी के इंजेक्शन के आप कीजिए, हम उसे संभाल लेंगे, इसलिए कि हम कुरान पढ़ने में मगन रहेंगे। अल्लाह का ये कलाम इंशाअल्लाह हमारे इन बच्चों की ज़िंदगियों की हिफाजत करेगा। ये ज़िंदगी मुख्तसर सी ज़िंदगी है, आज नहीं तो कल हमको जाना ही है। ना हम मौत से घबराते हैं, ना हम मौत से डरते हैं। हम डरते हैं तो अल्लाह से फ़कत डरते हैं, अल्लाह के अलावा किसी और से डरने वाली कौम हम नहीं हैं। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मेरा रब ज़रूर फैसला करेगा, दुनिया को बताएगा कि हक की आवाज़ हमेशा सरबलंद होकर रहेगी। खुल जाल हक वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूखा। हक आएगा, बातिल मिटेगा, और हमारा ईमान है कि इन्नल बातिल काना ज़हूखा, बातिल यकीनन मिटने ही वाला है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। मेरे नबी के प्यारे चचा हजरत हमजानी ने कुर्बानी दी थी, शहादत पाई थी, आज ये हमारे भाई अपनी शहादत दे रहे हैं। इंशाअल्लाह इनकी शहादत रायगा नहीं जाएगी। मेरे रब की मदद ज़रूर आएगी, मेरे अल्लाह की मदद ज़रूर आएगी। वला तहिनु वला तहजनु वअंतुम अलऊन इन कुंतुम मुमिनीन। हाँ, अगर हम सच्चे मोमिन हैं, यकीनन हम सरबलंद होकर रहेंगे। ये हमारा ईमान भी है, हमारा यकीन भी है। हम अल्लाह की बारगाह में दस बार दुआ हैं कि ए मेरे अल्लाह, इन गज़ा में रहने वाले मुसलमान इनकी हिफाजत फरमा, इन पे जो जुल्म ढाया जा रहा है ऐ अल्लाह इसका खातिमा फरमा। जो बेघर होकर इस वक्त दर दर की ठोकरें खा रहे हैं और ये शेल्टर समझकर जहां पना लिए वहां भी बम गिरा रहे हैं,
اے اللہ ہمارے ان مظلوم بھائیوں کی مدد فرما دے. انشاءاللہ اللہ کی مدد ضرور آئے گی, ہمارا ایمان بھی ہے, ہمارا یقین بھی ہے. اللہ کرے کہ اللہ ہماری اس تڑپ کو, ہماری اس پکار کو ضرور سن لے, اور اللہ ہمارے ان مظلوم بھائیوں کی مدد فرما دے. محترم حاضرین, میں نے پچھلی جمعہ آپ سے ذکر کیا تھا کہ قبلے کی جو دیوار ہے پیچھے کی, وہ کمزور پڑنے کی وجہ سے اسے نکال کر نیچے سے پلرز دے کر پھر دوبارہ اس کو مضبوط کیا جا رہا ہے. یہ تعمیری کام اللہ کے گھر کا چل رہا ہے. یہ جو چادر اس وقت آپ رقم جمع کریں گے, یہ ساری رقم اسی کام میں انشاءاللہ استعمال کی جائے گی. اللہ کے گھر کو قیامت تک آباد رہنا ہے. ہم نے یہ جو دیواریں بنائی ہیں, چند سالوں کے بعد یہ بھی بوسیدہ ہو جائیں گی, آنے والی قوم پھر دوبارہ اس کو تعمیر کرے گی. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جن لوگوں نے اسے تعمیر کیا تھا ان کو اللہ اجر نہیں دیں گے. جیسے ہی یہ زمین بوست ہو جائے, یہ شہید کر دیا جائے تو ان کا ثواب ختم ہو جائے, ایسا نہیں ہے. میرے اللہ رب ذوالجلال نے اپنے نبی کی زبانی یہ ذکر کر دیا, من بنا للہ مسجدا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ. جس کسی مسلمان نے بھی, جس کسی مومن نے بھی اللہ کے گھر کو بنایا, تعمیر کیا. اب فین لگاتے ہیں, چند دن چلتا ہے, پھر اس کے بعد وہ خراب ہو جاتا ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جیسے ہی خراب ہوا ثواب ختم. نا نا نا, ہماری نیت سے ہم نے دے دیا, قیامت تک انشاءاللہ یہ اجر ہم کو ملتا رہے گا. اور اللہ رب ذوالجلال اللہ کے گھر کی مدد کرنے والوں کے لیے انشاءاللہ جنت میں محل تعمیر فرمائیں گے, یہ میرے رب کا وعدہ ہے. اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے یہ خوشخبری سنا دی ہے, من بنا للہ بیتن بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ, من بنا للہ مسجدن, جو کوئی بھی اللہ کا گھر تعمیر کرتا ہے اللہ رب ذوالجلال آخرت میں قیامت کے دن اس کے لیے محل تعمیر فرما دیتے ہیں. تو ایک موقع ہے آپ کو اس کار خیر میں حصہ لینے کا, کہ یہ جو چادر ہے اس چادر میں ہم نے بند مٹھی ڈال دی, ہمارا نام بھی درج نہیں ہے کہ کون صاحب نے دیا, کون تعمیر میں حصہ لیا, لیکن اللہ رب ذوالجلال کے مقرر کردہ یہ فرشتے برابر ہمارے حساب و کتاب کو لکھ رہے ہیں, ہمارے دینے کو لکھ رہے ہیں, ہمارا ایک روپیہ بھی ضائع نہیں ہوگا. اس لیے میری گزارش ہے کہ آپ احباب بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیں, اور اپنے مرحومین کی طرف سے بھی ایصال ثواب کے طور پر اگر آپ رقم جمع کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی موقع ہے کہ آپ میرے پاس یا آفس میں پہنچ کر اس مقصد کے لیے آپ رقم جمع کریں, تو انشاءاللہ اسی مقصد میں آپ کی رقم استعمال کی جائے گی. میرے رب نے بھی فرمایا, وما انفقت من شيء فهو يخلفه, جو کچھ ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اللہ رب ذوالجلال ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنا دیتے ہیں. ہم یہاں بند مٹھیاں ڈال کے جاتے ہیں, کوئی دیکھے نہ دیکھے میرا رب برابر دیکھ رہا ہے. اللہ کرے کہ اللہ رب ذوالجلال ہمارے اس دینے کو قبول فرما کر جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائے, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو قرض میں مبتلا ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی شکلیں و صورتیں پیدا فرمائے, جو مرحومین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں تمام مرحومین کی بھرپور مغفرت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.